अस्सलाम वालेकुम। अज मैं तो मुआविया आए हैं प्लाट से अम्मी नूं लैके जाना सी घर। तो सारे कट्ठे होए ने तो मैं कहा चलो तुहानूं नवीं ताज़ा तो फ्रैश वीडियो बना के सेंड करदा। ये मेन लोकेशन हैगी है, गली का फ्रंट है। जी बैक गली लोकेशन हैगी, बैक गली वो हैगी है। है कमरा है। यो काकू सा है डबल दरवाजे वाला, एक परले कमरे दे नाल एक इधर दे नाल अटैच है।